सब्सक्राइब करें, प्रेस करें बेल आइकॉन और पाए मुंबई, नवी मुंबई एवं बॉलीवुड की ताजा तरीन खबरें। The much-feared community transmission stage has hit Navi Mumbai like most parts of India. Frontline workers are going out every day to win a war humans can't afford to lose. In Navi Mumbai too, these frontline warriors are working through a strategic plan being led by Airoli MLA Ganesh Naik, who has been instrumental in pacing up the working efficiency of authorities to fight the pandemic. And each of his initiatives are being ably implemented by former Airoli MLA Sandeep Naik. Sandeep Naik is known to have always demonstrated political leadership different from the conventional form, and it continues in COVID times. He is collaborative, empathetic, and relies on transparent communication. BJP's former corporator Suraj Patil says, over the years, they have witnessed how Sandeep Naik always speaks less and works more. समाजकारण और राजकारण में बहुत ऐसे हस्तियां हैं जिनके उदाहरण देने लायक है। अच्छी हस्तियों में पहल की जाए तो वहाँ पे संदीप नाइक ऐसा नाम है कि जो कम बोलता है और ज़्यादा करता है। बहुत राजकारण में लोग देखे कि बहुत बहुत बड़ी बड़ी बातें होते हैं पर उसमें से थोड़ी भी बातें पूरी नहीं होती, पर संदीप नाइक ऐसी हस्ती है जब करते बहुत है और बोलते बहुत कम है। As Ganesh Naik leads from the front, Sandeep Naik too has shouldered the responsibility of outreach work. Since Navi Mumbai went in lockdown, Sandeep Naik devised a communication strategy of Ganesh Naik to continuously update the public on the issues they have taken up. Be it back-to-back meetings with MSEDC or NMMC, he has set examples of direct and honest communication with people about the outbreak and measures for containment that has helped build credibility with the constituents. City activist Tejinder Singh says that citizens across age groups look up to Sandeep Naik. Sandeep ji Naik jo hai ek main kahunga na keval ek youth leader jo hai wo hai ek youth bhi unko dekhta hai, ek middle age wala bhi unko dekhta hai aur ek senior citizen bhi unko dekhta hai. To ye ek Navi Mumbai ke andar aise leader hain jinko ye puri three generations jo hai wo adore karti hai aur unki leadership quality ki prashansa bhi karti hai. BJP's youth leaders in Navi Mumbai say no matter what the public problem is, Sandeep Naik always has a solution. Unko kisi pehchan ki zarurat nahi hai, kisi pad ki zarurat nahi hai. MLA ho na ho, jo banda dil se insaniyat janta hai, dil se har bande ki ka matlab madad karna chahta hai, aise Sandeep Naik hai jo kabhi bhi aap awaaz do 24 hours, jinke paas solution hai. कोई भी समस्या हो आप कभी भी संदीप नाइक जी के पास लेके जाएंगे तो यकीनन राह नज़र आती है, सोल्यूशन नज़र आता है। शहराच्या विकासाच्या दृष्टिकोनातून त्यांच्याशी चर्चा करण्यासाठी अतिशय आनंदाने त्यांच्यासोबत बसावं असं वाटतं।
When Ganesh Naik launched Navi Mumbai's largest Feed the Needy initiative, it was Sandeep Naik who crafted the plan on ground to distribute grains in every ward of Navi Mumbai. This was done in three phases, divided according to the economic background of the needy. Sandeep Naik ji ko MLA aur satta ki koi zarurat nahi hai. Unko Ishwar ka vardaan hai. Ishwar ka vardaan Navi Mumbai ki janta ki seva karne ke liye hai. Aur mere khayal se कोरोना काल में मैंने खुद देखा हूँ, अनुभव किया हूँ कि इतने गरीबों का राशन, इतने गरीबों को मदद शायद ही हिंदुस्तान या दुनिया के अंदर कोई एमएलए या कोई सत्ता में बैठा हुआ इंसान कर पाया हो. तो ये तो ईश्वर के वरदान से ही हो सकता है. Sandeep Naik, party workers say, has kept himself updated with information on the disease. His study of the virus and what needs to be done according to the dynamics of a city like Navi Mumbai has played a vital role. He ensured technology is being used to stay connected to their corporators, party workers, citizens and even city activists. Former corporator Amit Medkar says that going beyond this, he even remains available in person to meet them. आप उनके पास कोई भी काम लेके जाओ, वो लोगों से मिलते. आज कोरोना जैसे इस स्थिति में भी ऐसा कोई मोड नहीं है कि वो किसी को मिल नहीं रहे. आज वो सबसे अवेलेबल है, सबसे मिल रहे, फ़ोन पे अवेलेबल है, पर्सनल भी अवेलेबल है. जितना वो हो सकते लोगों की समस्या दूर करने के लिए अपना 100% दे रहे, और यही उनकी खासियत है. और इसी खासियत की वजह से नई मुंबई की तमाम जनता उनके ऊपर इतना प्यार करती है. Party workers and colleagues say that while Ganesh Naik has been taking on the NMMC and state authorities up front to ensure Navi Mumbai is well prepared to fight the pandemic, behind the scenes, Sandeep Naik is backing up the system. So while Sandeep Naik does not come in limelight or indulges in any publicity in media whatsoever, behind the scenes he has been most effective in Ganesh Naik's campaign to contain what otherwise could be a catastrophic outbreak. आपने देखा होगा आदरणीय गणेश जी नाइक साहब और संदीप नाइक साहब और संपूर्ण उनके साथ यहाँ की भारतीय जनता पार्टी के सभी नेताओं ने पिछले बार जगह जगह विजिट की, और जो जो उन्होंने मांग की थी वो सभी मांग को महानगर पालिका और राज्य शासन को मान्य करना पड़ा. ये उनकी ताकत ही है, ये उनका जो समाज के लिए लड़ने का जज्बा है. तो उसे कहीं ना कहीं सरकार को झुकना पड़ा और उनकी मांग, सभी मांग को मानना पड़ा. Since he relinquished his candidature in assembly elections of last year, he set a new trend of showing how you don't need any position or office to do public work. आमदार नसताना पण नवी मुंबईला काय गरज आहे, ऐरोली विधानसभा असो किंवा बेलापूर विधानसभा असो किंवा बीजेपीचे जेवढे पण नगरसेवक आहेत, त्या लोकांची अपेक्षा काय, शहरातल्या नागरिकांची अपेक्षा काय, त्यांना काय हवंय, या गोष्टीची पूर्ण माहिती घेऊन त्यांची ती जाणीव अमलात आणून त्यांनी त्या त्या वेळेला नागरिकांचे विषय सोडवण्यासाठी किंवा त्यांना मदत करण्यासाठी एक हाकेची धाव त्यांनी दिलेली आहे. आणि त्यासाठी आमदार नसले तरी काम करण्यासाठी संदीप नाईक हा एकच एवढा चांगला पर्याय आपल्या नवी मुंबई शहराला आहे. ये कोरोना के संकट में आप देख सकते हो, और उसके पहले भी, और आज ये गए 4 महीने से आप देख सकते हो कि जिस तरह से वो लोगों के बीच में जाकर लोगों की मदद पहुँचा रहे, जिसमें लोगों को राशन की मदद हो,
लोगों को किसी तो हॉस्पिटल से रिलेटेड मदद हो, किसी को फिनेंशियल सपोर्ट के हिसाब से मदद हो, हर तरह की मदद पहुंचाने के लिए संदीप नाइक साहब आज भी ग्राउंड लेवल पे डटे हुए हैं, लोगों को मदद पहुंचा रहे वो। और जैसा कि आप सब जानते हो कि नाइक पर्याय ये किसी पद का भूखा नहीं है, वो सिर्फ काम का भूखा है। उन्हें आप सिर्फ बताओ कि आपको आपका क्या समस्या, क्या प्रॉब्लम है, जो भी प्रॉब्लम उनके पास लेके आते हैं और उनको प्रॉब्लम सॉल्व करके लोगों का काम जब होता है तो उनको वो जो सेटिस्फेक्शन मिलता है वो उनके लिए सबसे बड़ी चीज है। सिटी एक्टिविस्ट रोहित मल्होत्रा टर्म्स दिस ट्रेट एज अ ट्रू मार्क ऑफ अ लीडर। दिस इज द ट्रू मार्क ऑफ अ लीडर। लीडर उस समय नहीं देखा जाता जब सत्ता में हो, लीडर तब देखा जाता है जब सत्ता में ना हो। तो इसीलिए हम लोग फडणवीस साहब को जो इस रूप में देख रहे हैं वो ज़्यादा प्रोफाउंड रूप है इवन एज ए चीफ मिनिस्टर, बिकॉज चीफ मिनिस्टर्स हो तो उनसे एक्सपेक्टेड है काम करेंगे। जब उनसे एक्सपेक्टेड नहीं है काम करेंगे और वो इतना ज़्यादा, वो तो हमारे चीफ मिनिस्टर साहब से ज़्यादा घूम रहे हैं। सो वैसे ही संदीप जी जो काम कर रहे हैं वो बहुत कमेंडेबल है, उनको उस बात में मैं कॉन्ग्रेचुलेट करना चाहूँगा। Sandeep Naik has mastered the art of understanding people due to his learnings from a corporator to two times MLA. Suraj Patil says that today Sandeep Naik has moved out of the shadow of being Ganesh Naik's son to becoming a leader in his own right. आज तक उनको नवंबर में गणेश नायक साहब के सुपुत्र करके पहचानने की जरूरत नहीं, खुद की एक कार्यशैली और खुद की एक पहचान ये बंदे ने खड़ी कर रखी है। Many youth party workers of Ganesh Naik have found their ground in politics under the guidance of Sandeep Naik. हमें काम करते वक्त उनसे एक सीख मिली कि अच्छाई के ओर चलते वक्त किसी के भी प्रेशर में आने की जरूरत नहीं, किसी के भी डरने का जरूरत नहीं। आज अगर हम यूथ करके सामने काम कर रहे और जो भी कुछ पहचान बना पाए हैं तो गणेश नायक साहब का कार्यकर्ता संदीप नायक साहब के मार्गदर्शन में खड़ा हुआ है, ये कहने के लिए फख्र महसूस होता है। आज नवी मुंबई शहरासारख्या शहरामध्ये संदीप जी नाईक हे दोन टर्म आमदार आणि स्टँडिंग कमिटीचे सभापती म्हणून केलेलं काम हे आमच्यासाठी आदर्श ठरलेलं आहे। As COVID-19 leaves disastrous impact on lives of commoners, Sandeep Naik has already listed priorities they will focus on in wake of the pandemic. The topmost being healthcare that calls for a complete overhaul in the wake of COVID learnings, and then comes education. For not only are students' academic years at risk, but parents are reeling under fees crisis as well. In the case of fees hike and school pressurizing parents to pay fees, Sandeep Naik steered their initiative post a meeting with city activist Tejinder Singh, who is known to be fighting for educational issues of parents in Navi Mumbai. Recalling his meetings with Sandeep Naik, Tejinder Singh says he is the only leader who stood up for education. मेरा उनके साथ जो ये अनुभव था ये बहुत ही पॉजिटिव था। जैसे ही उनको जो ये स्कूल के फीस के इश्यूज़ के बारे में जब भी उनको पता लगा और मेरे साथ उनकी जो मीटिंग हुई तो उनका रिस्पांस बहुत पॉजिटिव था। और एक चीज़ मैंने जो उनकी स्टडी की ये मीटिंग के दौरान कि वो सब्जेक्ट को ऑलरेडी स्टडी करके बैठे हुए थे, वो सब्जेक्ट के अंदर जा चुके थे, खाली उनको ये समझना था कि न्यू बॉम्बे के अंदर ऐसे और कितने पॉइंट्स हैं जो कि वो ऑलरेडी लिस्टेड थे उनके पास, तो उनको खाली समझना था मेरे थ्रू कि वो जो लिस्ट पॉइंट्स हैं वो कितने लेवल तक जो हैं वो सीरियस इश्यूज़ हैं नवी मुंबई के अंदर। तो मुझे बहुत खुशी हुई कि नवी मुंबई के अंदर संदीप नाइक जी जो हैं ये पहला कोई एक ऐसा लीडर है जिसने के एजुकेशन के मामले में भी आगे आके फ्रंट लाइन पर इसके बारे में खुले होके बात की है, ताकि पेरेंट्स को ये कोरोना के टाइम पर कोई किसी किस्म की प्रॉब्लम ना हो। और उन्होंने मुझे एश्योर भी किया था, और जिसका आपने रिजल्ट भी देखा है आपके माध्यम, न्यूज़ चैनल के माध्यम से, कि आगे इसके ऊपर उन्होंने क्या स्टेप लिए हैं। तो एक बहुत ही ओवरऑल अच्छा एक्सपीरियंस था मेरा उनके साथ।
People's expectations from Sandeep Naik stem from how he has rewritten all rules of being a public leader and set the course of transformation of his constituency, Airoli. Sandeep ji ne actually हमारे कॉन्स्टिट्यूएंसी के नहीं है वो, हम लोग बेलापुर कॉन्स्टिट्यूएंसी में रहते हैं, पर जितना भी मेरे को उनके बारे में जानकारी है, एक तो सबसे बढ़िया चीज़ जो उनके पे ग्रीनिफिकेशन जो उनके एरिया में हुआ है, जो आयरोली एक ज़माने में क्राइम कैपिटल ड्रग कैपिटल बोला जाता था उसको नवी मुंबई का, वो नहीं सिचुएशन है, प्राइम प्रॉपर्टी हो गया है वहाँ का, आईटी कैपिटल बन गया, इनफैक्ट आईटी कंपनीज जितनी ज़्यादा वहाँ पे उतनी कहीं नहीं है। पर मोर इम्पॉर्टेंटली फ्रॉम माय पर्सपेक्टिव, आई थिंक जो उन्होंने वहाँ पे ग्रीनिफिकेशन करवाया है, मैंग्रोव प्लांटेशन करवाया है और वगैरह वगैरह, वो और वो जो बायोडाइवर्सिटी पार्क बनवाया है वो समथिंग काबिल तारीफ है। मतलब जो वो हम लोग मिस करते हैं, हमारे पास बेलापुर कॉन्स्टिट्यूएंसी में वैसा कुछ भी नहीं है। हिज चाइल्डहुड फ्रेंड एंड नाउ पार्टी कॉलीग मुनावर पटेल सेज दैट संदीप नायक्स बिगेस्ट स्ट्रेंथ इज हिज इंक्लूसिव अप्रोच फॉर ऑल। जब वो आमदार हुए तो मैंने उनको करीब से देखा, फिर से आमदार हुए, उन्होंने उनके कॉन्स्टिट्यूएंसी में हर जात पंथ समाज धर्म वर्ग इसके लिए काम किया, हर एक को उन्होंने मदद की, तो उनका लीडरशिप क्वालिटी, सभी को साथ लेकर चलना, सभी को मदद करना, ये लीडरशिप क्वालिटी उनमें कुट कुट के भरी हुई है। फॉर सेवरल अदर पार्टी वर्कर्स द वेरी वर्ड विजन एज अ कॉन्सेप्ट वाज इंट्रोड्यूस्ड इन एनएमएमसी बाय संदीप नायक। ये अपना एजुकेशन सही मायने में कंप्लीट करने के बाद वो समाज के प्रति उसका यूज करने वाले जो बंदे होते, अब डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर ने शिक्षा ली और उस शिक्षा का पूरा उपयोग समाज के प्रति देश के प्रति किया, वही सोच आगे रख के संदीप नायक साहब अपनी शिक्षा जो कि MBA उन्होंने कंप्लीट किया, कंप्लीट करने के बाद उसका समाज को किस तरह फ़ायदा किया जाए, तो स्थायी समाज समिति सभापति पद के दौरान उन्होंने जो विजन ये शब्द नवी मुंबई महानगर पालिका में लाया, वो आज भी हम युवा नगर सेवक या फिर कोई भी नया नगर सेवक जब कदम रखता है तो विजन जो नाम आता है तो संदीप नायक याद आते हैं और उनका विकास याद आता है। इफ देयर इज वन थिंग दैट COVID-19 हैज टॉट अस इज दैट नो प्रीवियस वे ऑफ वर्किंग इज इन प्ले, एवरी मोल्ड हैज बीन ब्रोकन एंड एवरी अथॉरिटी हैज बीन चैलेंज्ड। As human beings face the most vulnerable challenges, there are those who continue to help around them surely out of practice and habit. With a clear vision set out, the young and energetic power of Sandeep Naik is leading by example in COVID times in Navi Mumbai.